अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, इब्राहिम ऑटो इलेक्ट्रिशियन में खुशामदीद। आज ये गाड़ी देख सकते हैं टोयोटा के वेट्स है। गाड़ी में प्रॉब्लम आप ये देख सकते हैं, चेक लाइट इसकी ब्लिंक कर रही है। तो गाड़ी को हम ड्राइव करके देख रहे हैं। अगर गाड़ी खड़ी करो तो गाड़ी की ये जो चेक लाइट है वो डायरेक्ट हो जाती है, लेकिन चलाने में ये गाड़ी चेक लाइट ब्लिंक करती है। तो आज इस फॉल्ट को इस वीडियो में क्लियर भी करेंगे और वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, इससे आपको बहुत सारा कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो आप ये देख सकते हैं गाड़ी को मैंने खड़ा कर दिया है। अब ये चेक लाइट इसकी डायरेक्ट हो गई है, गाड़ी स्टार्ट है अभी। तो अब सबसे पहले गाड़ी को स्कैनर लगाएंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि जब भी कभी ऐसे लाइट ब्लिंक करते हैं तो इसके 5 रीज़न होते हैं। सबसे पहले तो इसका वायरिंग होता है कि वायरिंग आप चेक करेंगे कहीं से कोई लूज़ कनेक्शन तो नहीं है या कहीं से कोई टूटी हुई तो नहीं है जिसकी वजह से ये मसला आ रहा है। अच्छा, दूसरा मसला ये है कि इसकी कॉइल ख़राब होगी तब भी ये ब्लिंक करेगी, अगर प्लग ख़राब होगा तब भी ये ब्लिंक करेगी, या फिर इंजेक्टर ख़राब होगा इसका तब भी ये ब्लिंक करेगी। अगर ये तीनों चीज़ें सही हैं तो फिर इसके आते हैं आखिर में वॉल। तो जो हेड के वॉल होते हैं वो वॉल चेक करने पड़ते हैं। अगर वो कोई वॉल भी काम नहीं करेगा तब भी इसकी ये चेक लाइट ब्लिंक करेगी। तो मैं सबसे पहले इसको स्कैनर लगाता हूँ। स्कैनर लगा के आपको दिखाता हूँ कि स्कैनर में हमारे क्या फ़ॉल्ट आ रहा है और ये क्यों कर रही थी। तो जब भी आपके पास भी कभी ऐसा फॉल्ट आए तो सबसे पहले उसको स्कैनर लगा के चेक करें। जैसे कि मैंने भी स्कैनर्स को लगा लिया है, तो जो भी स्कैनर पर फॉल्ट आएगा उसको स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ों को चेक भी करेंगे और सारी चीज़ों के बारे में आपको बताऊंगा भी कि कौन सी चीज़ क्या फ़ॉल्ट कर सकती है। वायरिंग के कनेक्शन भी आपको बताऊंगा कि कॉइल में अर्थ करंट आ रहा है या नहीं आ रहा है, इंजेक्टर में अर्थ करंट आ रहा है नहीं आ रहा। तो ये आप देख सकते हैं स्कैनर मैंने लगा लिया 3 नंबर के। तो आप ये देख सकते हैं सिलेंडर नंबर 3 मिसफायर का कोड दे रहा है। तो जैसा कि मैंने आपको गाड़ी वीडियो के शुरू में बताया था, चेक लाइट ब्लिंक भी कर रही थी और क्यों कर रही थी, क्या क्या वजह थी इसकी, वो भी मैंने आपको बताया था। तो अब बाहर चल के सबसे पहले इसको हम चेक करेंगे कि क्या मसला है। पहले इसको रीसेट कर देते हैं हम, ताकि कोई भी फ़ॉल्ट हो सबसे पहले आप उसको इरेज़ करें, फिर बाद में फ़ॉल्ट जाके चेक करें। जैसे कि मैंने इरेज़ कर दिया, अब कोई फ़ॉल्ट नहीं आ रहा, लेकिन अगर गाड़ी को थोड़ा सा ड्राइव करेंगे तो ये कोड फिर आ जाएगा। लेकिन हम बाहर चलते हैं, अब इस पर काम करते हैं कि देखते हैं इस गाड़ी में क्या मसला है, किस वजह से ये कर रही थी। तो सबसे पहले जो हम इसकी चेक करेंगे, जो 3 नंबर का मिसफायर का कोड आ रहा है, सबसे पहले इसके हम कॉइल चेक करेंगे। ये कॉइल का ग्रिप है। तो सबसे पहले इसके अर्थ करंट हम चेक कर लेते हैं, क्योंकि नॉर्मली इसके अर्थ करंट गायब होता है। ये देख सकते हैं आप, इग्निशन इसमें आ रहा है। तो अब इसके इस तार में अर्थ चेक करेंगे हम। ये देख सकते हैं आप, अर्थ भी सही आ रहा है बिल्कुल। इसकी जो बीच वाली 2 तारें होती है वो एक IGT की होती हैं और एक IGF की होती है। तो ये भी देख लेते हैं, इसका क्या नाम है, इंजेक्टर चेक करते हैं अब इसका। ये देख सकते हैं इंजेक्टर में भी इग्निशन आ रहा है। मैं इसको पल्स भी चेक कराऊंगा, सेल्फ मारेगा आप अंदर से करके देखिएगा। ये देख सकते हैं आप, इसका पल्स भी आ रहा है इसमें। तो इसका मतलब है हमारी वायरिंग इसकी ओके है। और अब सबसे पहले मैं इसकी कॉइल चेंज करके देखूँगा। पल्स आ रहा है जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया। कॉइल में ऑलरेडी पहले लगा चुका हूँ एक कॉइल। तो सबसे पहले मैं इसकी एक कॉइल खोलता हूँ, कॉइल चेंज करके देखते हैं और प्लग भी खोल के देखते हैं प्लग की क्या कंडीशन है। सबसे पहले हम कॉइल खोल के चेक करते हैं। तो ये कॉइल मैं निकाल के दूसरी मैंने कॉइल फिक्स कर दी। जो अब स्टार्ट करके भी चेक करेंगे कि हमारा मसला हल हुआ या नहीं हुआ। तो ये स्टार्ट करा, देख सकते हैं अभी भी आप गाड़ी में मिसिंग है। तो इसका मतलब है कि हमारी कॉइल सही थी। अब हम इसका अब मैं इसका इंजेक्टर भी खोलूँगा, प्लग भी खोलूँगा, इसका टैपेट भी चेक करूँगा। लेकिन सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ एक मैं आपको और भी बता दूँ कि कभी भी कोई भी अगर सिलेंडर काम नहीं करेगा तो इंजेक्टर जो है, इंजेक्टर की पल्स जो है वो गायब हो जाएगी। अगर वॉल काम ना कर रहे हों या इंजेक्टर कोई ख़राब हो तो कार्ड के अंदर से जो इंजेक्टर की पल्स आती है वो इसकी रुक जाती है। बहुत से भाई ये सोच के परेशान होते होंगे कि पल्सिंग नहीं आ रही जिसकी वजह से ये हमारी मिसिंग आ रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। पल्सिंग कुछ सेकंड के लिए आएगी लेकिन उसके बाद चली जाएगी, क्योंकि कार्ड के अंदर ये ऑप्शन है इसके। तो अब ये देख सकते हैं ये प्लग बिल्कुल वाइट निकला है, जैसे कि ये सिलेंडर पे फायर नहीं हो रहा है या ये सिलेंडर बिल्कुल काम नहीं कर रहा है या इसमें पेट्रोल नहीं आ रहा, जिसकी वजह से ये मसला कर रहा है। अब ये दूसरा भी प्लग आपको निकाल के दिखाऊं तो ये देख सकते हैं आप, ये वाला प्लग इसका लाल निकला है। इसका मतलब है कि ये सिलेंडर काम कर रहा है, 3 नंबर का सिलेंडर काम नहीं कर रहा। तो रिसेंटली मैकेनिक ने इसका हेड बनाया था, जिसकी वजह से जिसके बाद ये मसला आया है। तो अब हम ये भी चेक करेंगे कि जो हेड बनाया है उसके वॉल ज़्यादा टाइट तो नहीं रखती है मैकेनिक ने, या फिर उसके वॉलों में कोई मसला तो नहीं है। तो अब मैं सारी चीज़ों को खोलता हूँ। सबसे पहले मैं इसके टैपेट खोलता हूँ, क्योंकि उसके बाद इंजेक्टर खोलना थोड़ा आसान हो जाएगा।
तो इंजेक्टर भी खोल के मैं इसका हाथ का चेंज करूँगा। ये देख सकते हैं टैपेट कवर मैंने इसका हटा लिया। तो ये जो 3 नंबर का टैपेट है लास्ट वाला मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं इसका ये टैपेट अभी ऊपर है, तो ये वाला वॉल इसका अभी लूज़ दिखा रहा। तो इसको हम फिलर गेज से लगा के भी चेक करेंगे कि हमारे 8 नंबर पे टैपेट लूज़ है या नहीं है। तो इस टैपेट को भी अभी हम चेक करेंगे कि वॉल इसके सही बिठाए हैं नहीं बिठाए हैं, या वॉल जाम तो नहीं है कोई चीज़, क्योंकि जैसा अभी मैंने आपको प्लग निकाल के दिखाया कि ये मसला कर रहा था। तो ये 3 नंबर का तो देख सकते हैं आप फिलर गेज बिल्कुल सही जा रही है इसके अंदर। तो इसका मतलब है कि हमारे वॉल भी सही हैं इसके। अब 4 चीज़ें तो हमारी क्लियर हो गई। ये देख सकते हैं आप टैपेट ये वाले भी क्लियर हैं इसके। तो 4 चीज़ें हमारी क्लियर हो गई। अब जो आखिरी चीज़ बचती है वो है हमारा इंजेक्टर। वो ये देख सकते हैं मैंने इसका इंजेक्टर भी दूसरा निकाल दिया, वो वाला निकाल दिया। अब मैं इसको दूसरा लगा दिया, ये फिटिंग हो रही है देख सकते हैं आप। ये दूसरा इंजेक्टर लगा के अब मैं आपको स्टार्ट भी करके दिखाऊंगा। तो जो ये वाला इंजेक्टर है मैंने इसको बाहर चेक करा तो ये इंजेक्टर सही काम नहीं कर रहा था। वो कभी काम कर रहा था कभी काम नहीं कर रहा था। तो आपके पास भी कभी भी ऐसा फॉल्ट है तो आप स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को चेक करें। अब मैं ये सारी चीज़ें फिटिंग कर दी हैं, देख सकते हैं गाड़ी को भी स्टार्ट कर दिया। तो अभी ड्राइव लेके भी हम इसको चेक करेंगे कि चेक लाइट आ रही नहीं आ रही। तो ये देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह अब इसकी चेक लाइट भी ब्लिंक नहीं कर रही है और गाड़ी भी अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे पिकअप पे चल रही है। तो ये देख सकते हैं गाड़ी का पिकअप भी अच्छा हो गया। अब जो चीज़ हमारा मसला था वो इंजेक्टर का था, वो मैंने आपको दिखाया। स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें भी चेक कराई। अगर ये देख सकते हैं चेक लाइट नहीं आ रही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर